आपने श्री कृष्ण की बांसुरी बजाते हुए प्रतिमा जरूर देखी होगी। श्री कृष्ण के द्वारा धारण किए गए प्रतीकों में बांसुरी हमेशा से सभी लोगों के लिए जिज्ञासा का केंद्र रही है। अधिकतर लोग श्री कृष्ण बांसुरी से जुड़े हुए रहस्य और कहानी नहीं जानते। भगवान श्री कृष्ण की बांसुरी में जीवन का सार छुपा हुआ है। आइए हम आपको बताते हैं श्री कृष्ण की बांसुरी से जुड़े तथ्य। एक बार श्री कृष्ण यमुना किनारे अपनी बांसुरी बजा रहे थे। बांसुरी की मधुर तान सुनकर उनके आसपास गोपियां आ गई। उन्होंने बातों में लगाकर श्री कृष्ण की बांसुरी को अपने पास रख लिया। गोपियों ने बांसुरी से पूछा, आखिर पिछले जन्म में तुमने ऐसा कौन सा पुण्य कार्य किया था जो तुम केशव के गुलाब की पंखुड़ी जैसे होठों पर स्पर्श करती रहती हो? यह सुनकर बांसुरी ने मुस्कुराकर कहा, मैंने श्री कृष्ण के समीप आने के लिए जन्मों से प्रतीक्षा की है। त्रेता युग में जब भगवान राम वनवास काट रहे थे, उस दौरान मेरी भेंट उनसे हुई थी। उनके आसपास बहुत से मनमोहक पुष्प और फल थे। उन पौधों की तुलना में मुझ में कोई विशेष गुण नहीं था, परंतु भगवान ने मुझे दूसरे पौधों की तरह ही महत्व दिया। उनके कोमल चरणों का स्पर्श पाकर मुझे प्रेम का अनुभव होता था। उन्होंने मेरी कठोरता की भी कोई परवाह नहीं की। उनके हृदय में अथाह प्रेम था। जीवन में पहली बार मुझे किसी ने इतने प्रेम से स्वीकारा था। इस कारण मैंने आजीवन उनके साथ रहने की कामना की, परंतु उस काल में वो अपनी मर्यादा से बंधे हुए थे। इसलिए उन्होंने मुझे द्वापर युग में अपने साथ रखने का वचन दिया। इस प्रकार श्री कृष्ण ने अपना वचन निभाते हुए मुझे अपने समीप रखा। बांसुरी की पूर्व जन्म की कहानी सुनकर सभी गोपियां भाव विभोर हो उठी। भागवत पुराण में श्री कृष्ण के प्रतीकों और बांसुरी से जुड़ी हुई ऐसी ही कई कहानियां मिलती है। दरअसल बांसुरी में छुपे हैं जीवन के 3 रहस्य। पहला यह कि बांसुरी में गांठ नहीं है, वह खोखली है। इसका अर्थ है अपने अंदर किसी भी तरह की गांठ मत रखो। चाहे कोई तुम्हारे साथ कुछ भी करे, बदले की भावना मत रखो। दूसरा यह कि बिना बजाए बजती नहीं है, यानी जब तक न कहा जाए तब तक मत बोलो। बोल बड़े कीमती है। बुरा बोलने से अच्छा है शांत रहो। और तीसरी बात यह कि जब भी बजती है मधुर ही बजती है, मतलब जब भी बोलो तो मीठा ही बोलो। जब ऐसे गुण किसी में भगवान देखते हैं तो उसे अपना लेते हैं। धन्यवाद।